अस्सलाम वालेकुम। ये अब हम इसके ऊपर आपको फूल लगाने का तरीका बता रहे हैं कि ये फूल कैसे फिट होगा। इसमें देखें कि ये जगह जो है इसकी बाज़ औक़ात ख़राब होती है, तो इसको आप इस तरह से इसको साफ़ कर लें ताकि आपका ये जो है इसका बोल्ट है ये इसके अंदर आसानी से आ सके। इस तरह से ये बोल्ट लगाना है इसके अंदर, और ये अभी भी इसका ये साइज़ ठीक नहीं है, तो इसको हम थोड़ा सा और खुला कर लेते हैं। तो ये साइज़ का ठीक हो गया। अब ये इसके अंदर ये आसानी से लग जाएगा। ठीक है, ये साइज़ बनाने के बाद तो एक साइड इसकी ये है, इसको इधर से पुली को पकड़ के रखना है ताकि पुली इसकी स्लिप ना हो। फिर दूसरी साइड से जाके इसको हम घुमाते हैं। आ जाओ, इधर से आ जाओ, आओ। ये इसका फ्रंट है जो हमने कल वाली वीडियो में आपको बताया था कि प्लेट कैसे फ़िट करनी है। वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जमालुद्दीन वादी के अंदर ये आपको वॉशिंग मशीन की मुकम्मल फ़िटिंग बताई जा रही है। ये इसका फूल है, और ये इसको इस तरह से रख के इसका बैलेंस देख लेना कि बैलेंस आउट ना हो, बिल्कुल बैलेंस सही हो, चूड़ी बिल्कुल सही आनी चाहिए। इसको ऐसे घुमा देंगे तो ये बिल्कुल इसकी तरह से टाइट होता जा रहा है। ठीक है, तो इस तरह इसको ये बोल्ट लगा दिया जाएगा इसके अंदर, और फिर इसको ऐसे टाइट कर देंगे। चल बंद कर दे।